Asim Mirpuri. बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामुअलैकुम सारे भैनों ते भराओ, क्या हाल है? ठीक हो? अच्छा जी, अज माड़े कज़न वकार ने मुड़े जनाब चौधरी सबाक साहब आख्या चाचा चलो अज जुना ब्रैडफोर्ड। अज बड़े ध्याड़ियां बाद ना सुबह 10-11 बजे अक्ख खुली है। वैसे तो इतना अक्ख खुली है तकरीबन 2-2:30-3 बजे, तो अज अक्ख जरा जल्दी खुली गई है। तो उस फोन किया चाचा ब्रैडफोर्ड है दिहाड़ी फिरने कल इंग्लैंड तकी को भी है 10:30-11 टाइम है, तो पता लगना चढ़े आवा तो रात पैने वाली है। इतना अजकल 3 बजे तो रात पई जानी है, तो टाइम लभना पौनी, तो राती फिरो तो राती नेरा गुप होना पे। तो मैं चलो अज तुसा की ना दिहाड़ी ब्रैडफोर्ड ना चक्कर लवाइए, तो उत्थे दसीए क्या सूरत हाल होनी है। तो नाले तकने कोई चीज़ मतलब कोई तू पसंद आई जाए तो कोई चीज़ घिनिए। चलो फिर हूँ सुबह को चलने, उसने घर तो है मैं पहुँची हाँ 7 नंबर उसने घर है पुज्जी हाँ। तो यह गड्डी है उसने हूरिया इसने बिच जाई रहे हैं, तो फिर अग्गे असों सूरत हाल दसने जी। जैसा कि मैं दसिया सी भी अस जाई रहे हैं ब्रैडफोर्ड शॉपिंग वास्ते। तो मादी सी हूरिया भी जुला, तो हूरिया तो जो गड्डियां टायर राती कोई मेघ जी लगी तो हो ही गया पंचर। तो हूँ असा पत्रिया चौधरी इब्राहिम ये आना जनाब ए गड्डी है, तो तुसा की जोने मिला इसना। तो मैं आख्या इस तरह करो तुसा असा की उठा ना लो, तुसा ट्रेन स्टेशन पर लो। माड़ा दिल है इस वेले इंग्लैंड की ट्रेन तक इंग्लैंड की ट्रेन पर सफर किया जाए कहने वकार साहब बिल्कुल कसम है। कियां कहना मैं तुर्की भी ट्रेन पर सफर किया बड़ा मजा आया। वो आजकल कैंसिल हो रही है आसम साहब तके ध्यान नाल कोई गल नहीं कैंसिल हुई असा केड़ा शामी ची मंजा चोणियां ये कम करना है असा जिल्ला मर्जी मुड़े सी अगला बंदे फिर चाई खन्ना है। तो असि कोई मसला नहीं, असा को इंग्लैंड की सिम है कुछ की फोन करता इंटरनेट 24/7 सारा ऑन है। तो ऐसा कुछ की फोन करता 10 बंदे सारे घर टैक्सी करने नहीं था बिल्कुल फोन करता चाई खड़ो तो फलाजा लाई छो बिल्कुल। तो असि मसले कोई नहीं। तो चलो जनाब ये ऐसा गड्डी जुले हैं ठीक है जाओ जी असा चलिए कमेंट ठीक है वकार साहब सब कम जुलो। तो ऐसा गड्डी जुले हूं अगे असा फिर साले हैं इंशाल्लाह। अच्छा जी असा हूँ इब्राहिम हमारा नेफ्यू जुलिया मिगी लाने वास्ते ट्रेन स्टेशन पर ये करने टैक्सी। तो यह टैक्सी ना सिस्टम होना था डेटा है मोबाइल पर वीडियो मारो जी दसो ए डेटा है करासले ना एक करासले टैक्सी करना। तो इस वेले सारा कुछ ने लिखे आ कि ड्राइवर कि जगह खलते हैं इन्होंने होना प्लाटिंग सिस्टम मतलब स्टॉप सिस्टम होना। तो उत्तर स्टॉपां खलन मतलब पहले पर पहले से 4 ड्राइवर खलते हुए ना। तो यह जैसी 5वें नंबर वाह रहे सी जे किंग करा जैसी 2 ड्राइवर खलते 3 नंबर वाह रहे सी। इस 3 जो मतलब बेस है बेस पर एक बंदा खलते हैं ये जरा जैसे ना ये 2 नंबर पर आई जैसे 2 नंबर जिनके पहले जाब उसी लपसी तो 2 नंबर इन्हों की लपसी जाब। तो ये सिस्टम होना वा इस वे ड्राइवर तकरीबन 18 to 20 बल्कि बाकी बंद ड्राइवर तो नहीं ड्राइवर सारे खलते हुए ठीक है। तो हूँ असा आई गए तकरीबन टाउन के अंदर आई गए हैं। ए जनाब टाउन चेक करो टाउन है हैलीफैक्स टाउन है होनी यानी दुकान है तुर्किश बार्बर। हाँ तुर्किश बार्बर ऐसा सारे इतने ही अच्छे मारता खैर बाल ही इतने कौन जो बाल कटा दाढ़ी शाड़ी खत छत करा देंगे इतने ही अच्छी ने मैं तो ठीक है मैं 15 पाउंड की नहीं दाढ़ी का बालना ना 20 पाउंड हाँ 20 पाउंड मैं दाढ़ी कटाई थी उधर मैं 8 पाउंड के 7.5 पाउंड के दे सकने इधर आई सुना हाँ इतना आया सुन उधर धागा शागा मारिया जरा सही है कटिंग कुटिंग करने तुर्किश है ना तो सोहनी कटिंग करने ए टाउन सिस्टम है तको इसने अंदर आवाम जनाब इस वे इतना रश को नहीं सुती भी है जाए भी आज बिल्कुल आज हफ्ता ना कल न्यू ईयर है
ਤੇ ਨਿਊ ਈਅਰ ਈਵ ਹੈ ਕੱਲ ਤੇ ਇਨਸ਼ਾਅੱਲਾ ਕੱਲ ਮੈਂ ਵੀ ਜਾ ਹੀ ਰਹਾਂ ਦੌਰਾ ਹੈ ਲੰਡਨ ਵਿੱਚ ਲੰਡਨ ਪਰ ਤੇ ਉੱਥੇ ਮੈਂ ਵੀ ਲੰਡਨ ਹੀ ਨਿਊ ਈਅਰ ਮਨਾਉਣਾ ਤੇ ਉਸ ਵਿੱਚ ਮਾੜਾ ਕਜ਼ਨ ਐਵੇਂ ਫੈਸਲ ਤੇ ਮੁਦੱਸਰ ਤੇ ਮੈਂ ਤੇ ਚੌਧਰੀ ਅਵੈਸ ਤੇ ਚੌਧਰੀ ਜਮਾਨ ਅਗਰ ਉਹ ਅਵੇਲੇਬਲ ਹੈ ਕਿ ਉਹਨਾਂ ਨੇ ਕੋਈ ਦੋ ਕੰਮ ਸਨ ਜੇ ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਕੰਮ ਨਾ ਹੋਵੇ ਤਾਂ ਫਿਰ ਉਹਨਾਂ ਸਾਡੇ ਨਾਲ ਲਵਾ ਜੁਨਾ ਅਦਰਵਾइज ਉਹਨਾਂ ਛੁੱਟੀ ਕਰਨੀ ਹੈ ਉਹਨਾਂ ਨਹੀਂ ਜਾਣਾ ਤਾਂ ਫਿਰ ਅਸਾਂ ਤਰੇ ਬੰਦੇ ਜੈਸਾ ਮੈਂ ਫੈਸਲ ਤੇ ਮੁਦੱਸਰ अच्छा जी हूँ असा ए तको पहाड़ियां ये कहो पता नहीं असा मीरपुर मुड़ी आए हैं मैं तो ना गलत इंग्लैंड आए पता लगना इंग्लैंड ही गलत हो गया ये मैं गलत हाँ अब पहाड़ियां छड़ियां आई गया ट्रेन स्टेशन भी आई गया तो हूँ असा ट्रेन स्टेशन के अंदर जा रहे हैं तो ट्रेन का सफ़र ना तुझे दसना ट्रेन का सफ़र कैसा रहा तो कैसा उसी तो चलो जी सबाग साहब बाहर निकले हैं बाहर लिखने हैं। चलो चौधरी इब्राहिम है ठीक है जी साहब तुम अपनी मजदूरी करो चलो ठीक है कम पैसे ब्रो Yes, Bradford please. How many? 2 of us. You can bring back together. Yeah. Pound 70. £6.70. मैं देना नहीं ना give me 1 second अच्छा 670 वापसी के लिए वापसी when's the train coming back Coming back. not coming here I mean sorry Yeah, come here. Coming here. It's Yeah. the Leeds train. It's just pulling in now. oh Platform 2 so it's coming in now now. ਹੁਣ ਨੇਸ਼ ਨਹੀਂ ਹੈ ਭਾਈ ਜੀ ਬੁੰਨਾ ਟ੍ਰੇਨ ਬੁੰਨਾ ना तो ए तो कौन क्या बने ने भी असा वापसी के लिए मुड़सा जेला मर्दी मुड़ा ਹਾਂ हु Okay. ए जनाब ट्रेन ने आई गई टिकट कितने 4 ये नाल ठिप्पे भी थे ठिप्पे बड़े ਟਿੱਪੇ जरूरी ਦੇ हैं ਸ਼ਰਨ ਵਿੱਚ ठिप्पे थे बड़े जरूरी ने ते ए 10 पाउंड ते चेंज 3.5 वापस आया ते हुन ऐसा को गए 4 टिकट 2 जाने ने ਤੇ 2 ਮੁੰਡੇ मुंडे ने ਬਸ ਤੇ ਹੁਣ ਕਿ ਰਾਹ ਕੁਥਾ ਵੇ ਐ ਤੇ ਬੁੰਨ ਪੋੜੀਆਂ ਰਾਹ ਕਿਹੜੇ ਪਾਸੇ ਵੇ ਤੇ ਉੱਥੇ ਜੁਲੇ ਆ ਤੇ ਟਿਕਟ ਸਾਲੋ ਨੇ ਪੜਨ ਦਿਓ ਆਪਾਂ ਨਾਂ ਤਾਂ ਸਾਡੇ ਕੋਲ ਹੀ ਲਿਖੇ ਆ ਨਾ ਸ਼ਾ ਨਹੀਂ ਲਿਖਣਾ ਐ ਆਈ ਕੇ ਟ੍ਰੇਨ ਵਾਜ਼ ਆਈਡੀ ਹੈ ਸੋ Train ਸੇ ਆਈ ਹੈ। ਨਸਣਾ ਚਾਹੀਦਾ ਵੇ ਤੇ ਜੋ ਅੱਛਾ ਜੀ ਇਹ ਸਭ ਟ੍ਰੇਨਾਂ ਵਿੱਚ ਆਈ ਗਏ ਆ ਬੰਨੇ ਬੰਨੇ ਗਏ ਆ ਇੱਧਰ ਭੇਜੋ ਐ ਇੱਥੇ ਕੋਲ ਬੈਸੋ ਸੋ ਜੋ ਖਦਾ ਭਾਈ ਗੋਰਾ ਸਾਹਮਣੇ बैठे हुए हाय है ਆਏ ਮੈਂ हाँ तो आवाम की तरह ट्रेन श्रेन सालो ना ਐ ਟ੍ਰੇਨ ਤੇ ਗਏ ਨਾ है तक असल में ब्रेडफोर्ड बस जाइए हैं ਬ੍ਰੈਡਫੋਰਡ ਸ਼ਾਪਿੰਗ ਸੈਂਟਰ 4 टिकट ने एक दो में ही दिया। 2 तू रखने कोल ਤੇ 2 ਤੁਸਾਂ ਕੋਲ 2 में आ गो जी भाई ਬਸ तो चलो जी हुन सफर शुरू करना है इसी भाई क्या हो गड्डी चलाए ਗੱਡੀ ਚਾਹੀ ਰਹੇ ਨਾ है टूरी भी है गड्डी ਲੇਟ ਹੋਈ ਗਿਆ ऐसा जा रहे हैं ट्रेन पर नेरा के भाई अंडरग्राउंड होगी क्या ਅੰਡਰਗਰਾਉਂਡ ਹੋਈ ਗਿਆ ਐ ਹੁਣ ਅਸਾਂ ਇਹ ਚਾਹੀਦੀ ਆ ਬ੍ਰੈਡਫੋਰਡ ਬ੍ਰੈਡਫੋਰਡ ਨੇ ਰਸਤੇ ਵਿੱਚੋਂ ਤੇ ਕਦਨ ਸੁਭਾਗ ਵੀ ਨਾਲ ਹੈ ਤੇ ਐ तो को बाहर ने नज़ारे ये ट्रेन मतलब को निक्की है असर डब्बे से बंद है और पीछे बंद है अगू बंद है लम्बी है फुल लम्बी ट्रेन है मुझे पता है लम्बी ट्रेन है लेकिन ये डब्बे बंद है ना तुर्की च पता कि तोड़ो दिसना रहना मैं ਸਹੀ तोड़ो दिसना ना इतना तोड़ो वाली गल कोई नहीं इतना डब्बा पैक है ਨਿੱਕਾ ਵਾ ਜੀ ਆਪ ਇਹਲੀ ਟ੍ਰੇਨ ਇਤਨਾ ਦੂਰ ਨਹੀਂ ਜਾਣਾ आए 5 ਮਿੰਟ ਦਾ ਵੀ ਵੇਟ ਹੈ ਇਤਨਾ 5 मिनट सा ट्रेन से कुछ ही जैसा प्लेटफॉर्म ਐ 2 ਮਿੰਟ ਦੀ ਗੱਡੀ प्लेटफॉर्म के लिए गए थे अस ਰੋਡ ब्रॉडवे उत्था बड़िया सुनिया वाले सोनिया दुकानों है ਹਾਂ ਉਹ ਸੁਣਿਆ ਉਹ ਤਾਂ ਖਾਡੀ ਵੀ ਹੈ हैं ਖਾਡੀ ਵੀ ਹੈ चलो जी आज तकने प्लेटफॉर्म ना इस समय तो मैं जल्दी जा गया इस समय तो
जब 3 बजे जागी ना 3 बजे जाके पे हनेरा होना एक हनेरा शो ते एक हनेरा जागो ए तको जी इंग्लैंड दी ग्रीनरी इंग्लैंड ही बड़ी चंगी चीज है हर पासा ग्रीनरी ਹੁਣ ਅਸਾਂ ਇੱਕ ਟ੍ਰੇਨ ਤਰ੍ਹਾਂ ਮੱਠੀ ਜੱਟੀ ਹੋਈ ਗਈ ਹੈ ਤੇ ਤਕਰੀਬਨ ਬਾਹਰ ਕਿਤਨੀ ਸਲੋ ਹੋਈ ਗਈ ਹੈ ਤੇ ਅਸਾਂ ਜਾਈ ਰਹੇ ਹਾਂ ਹੁਣ ਸਾਡਾ ਇੰਟਰਚੇਂਜ ਆਈ ਗਿਆ ਨਾ ਬ੍ਰੈਡਫੋਰਡ ਇੰਟਰਚੇਂਜ ਆਈ ਗਿਆ ਵਾ ਤਾਂ ਹੁਣ ਗੱਡੀ ਜਿਉਂ ਹੀ ਖਲਸੀ ਤੇ ਅਸਾਂ ਮਾਰਨੀ ਹੈ ਛਾਲ ਤੇ ਜਾਸਾਂ ਬਾਹਰ ਤੇ ਫਿਰ ਸਿੱਧੇ ਜਾਸਾਂ ਬ੍ਰੌਡਵੇ ਸ਼ਾਪਿੰਗ ਸੈਂਟਰ ਤੇ ਉੱਥੇ ਫਿਰ ਤੁਸੀਂ ਦੱਸਣੇ ਆ ਸ਼ਾਪਿੰਗ ਦੇ ਬਾਰੇ ਵਿੱਚ ਤੇ ਇੱਥੇ ਮਾਰਕੀਟਾਂ ਦੇ ਬਾਰੇ ਵਿੱਚ ਤੇ ਆ ਬਾਹਰੋਂ ਵੀ ਹੋਰ ਟ੍ਰੇਨ ਵੀ ਜਾਈ ਰਹੀ ਹੈ ये ट्रेन मैनचेस्टर गई है ਇਹ ਸਾਰੇ ਪਾਕਿਸਤਾਨ ਵਾਲੇ ਵੀ ਸਭ ਇਹਨੇ ਕਹਿੰਦੇ ਠੀਕ ਹੈ बेहतरीन सिस्टम है इन्होंने पर इतना डर लगना ट्रेन टिकट के बाद पता लगा ट्रेन स्ट्राइक बंद ये भी मसला इतना है ये नहीं भी यार वेले कश करने ट्रेन चल नहीं रही सी ये बड़े हड़ताल करने पता तनख्वाह बढ़ाने लोने पता नहीं क्या लोने ब्रेडफोर्ड चेंज आई गया ते असा हुन तैयारी करा लेने नहीं असा हुन पुज्जी आए हैं ब्रेडफोर्ड ट्रेन स्टेशन है पता जी ना मैनचेस्टर या ली जाना वो क्या जासूं असा पुज्जे नवियां सवारियां बहनियां ते असा विभाग साहब लियो ए ले गया असा ट्रेन स्टेशन पर ए साड़ी ट्रेन सी ये गड्डी लम्मी है ट्रेन ते हुन असा अग्गे जाई रहे हैं ते तुसां की मजीद दस्सने हैं भई ब्रेडफोर्ड इंटरचेंज तो बाद असा केड़े पासे जाना हाँ ब्रेडफोर्ड इंटरचेंज ब्रेडफोर्ड इंटरचेंज वो गड्डी चल पई है असा हूँ चुके हैं ब्रॉडवे असा की कह दसने असा क्या सूरत हाल होनी है तो कहने ए ब्रेक ने ऐसा जाए ट्रेन ठा करनी बजनी है इतनी अगे अगे जानी है ट्रेन हाँ सीधा दरला इतना लिखना है तो हूँ इतना क्या कर सो इतों बाहर निकलना पैसी बसेस टैक्सीज वे आउट हैं पूरी तरीके से क्या आखना मैं हाँ वीज़ा है तो फिर इन्हें कोई डरने कोई लोड़ नहीं तो ये क्या इसे क्या लाना पैसी टिकट लाओ ना माड़ा को जेब च ऐसा टिकट मोड़ी देते इसमें Yeah, you're on the duo. You got the other one. Oh, it's a return. Yeah, I've got my. That's all right, mate. You're on the duo, apparently, yeah. पुलिस वाले क्या हेल्प कर ठीक है ठीक है ठीक है तो कहीं बंदा चंगा सी है उस आख्या जनाब तू संग टिकट कोल ही रखो हैं कबूतर और तितर नहीं है वे ट्रैवल सेंटर तो हूँ अच्छा तू बाहर जुने ब्रॉडवे तो आओ संगी ब्रॉडवे साले शॉपिंग सेंटर ये दिसना तो ट्रेन स्टेशन एयरपोर्ट ही दिसना ए पिछा बोर्ड शोर्ड लगे हुए बड़े खाने ने सिस्टम दुआ त्रिया बड़िया दुकाना शुकाने था पूरा एयरपोर्ट सिस्टम बनते हैं क्यों सुभाष साहब हाँ मेरा हंस पूरा एयरपोर्ट है सीधी गल है जल्दी हूं बैन कसम ब्रेडफोर्ड ना अपना एयरपोर्ट है ये लीड तो है ना ऑलरेडी एयरपोर्ट लीड्स बर्मिंघम है वह उनमें है बेशक है उनमें ही है वो और निके एयरपोर्ट वो निके ना डोमेस्टिक ना जितना तू जो इटली हो गया फ्रांस हो गया जर्मनी बिल्कुल बड़े पाकिस्तान वो बाहर बदल लेना हो सर्दी क्या हुए वो नहीं रहा कंबल दे फ्रांस से तू जो द ब्रेडफोर्ड होटल अरे जो तो हूँ असां की दसने ब्रेडफोर्ड हैं
ਅਸੀਂ ਜੋ ਟੋਪੀਆ ਜਿਪਸਨ ਬੈਂਕ के नीचे ਚਲੋ ਜੀ ਆਓ ਜੀ ਅਸੀਂ ਦੱਸਿਆ ਬ੍ਰੈਡਫੋਰਡ। ब्रेडफोर्ड बहुत चंगी जगह है। ਐ ਸਾਂ ਬ੍ਰੈਡਫੋਰਡ ਪੁੱਜੀ ਆਏ ਆ, ਬਾਹਰ ਟ੍ਰੇਨ ਸਟੇਸ਼ਨ ਤੋਂ ਬਾਹਰ ਨਿਕਲੀ ਆਏ ਆ। ਇਹ ਤਕੋਂ ਤਾਰੀਖੀ ਇਮਾਰਤਾਂ ਹੀ ਨਾਨੀਆਂ। गड्डी आई है ਇਹ ਬਹੁਤ ਬੜਾ ਜਨਾਬ ਆ ਮਿਹਰਬਾਨੀ ਤੱਕ ਹੀ ਇਹ ਤਾਂ ਰਾਹ ਤੇ ਜਲਦੀ ਲੱਭੀ ਜਾਣਾ। हां मैं ਤੁਸੀਂ ਦਿੱਤਾ ਵੈਨ ਗੱਡੀ ਸੀ ਰੋਕੀ ਤੇ ਫੁੱਲ ਮਿਹਰਬਾਨੀ ਨੈਫਿਓ ਤੈ ਤੱਕੋ ਬਿਲਡਿੰਗਾਂ ਤਾਰੀਖੀ ਬਿਲਡਿੰਗਾਂ ਤੇ ਸੋਹਣੀਆਂ ਬਿਲਡਿੰਗਾਂ। ਇਹ ਪਤਾ ਕਿਸਾ ਟਾਊਨ ਹੈ ਹੂੰ ਇਹ ਅਸਲ ਹੈ ਸ਼ਹੀਦ ਡ੍ਰਿਫਟਰ ਚਾਰਮਿੰਗ ਡਿਸਟ੍ਰਿਕਟ ਦਾ ਇਲਾਕਾ ਹੈ ਸਾਡੇ। ਫਿਰਨੇ ਸਹੀ ਅਖਤਰ ਸਾਹਿਬ ਇੱਥੇ ਹੀ ਹੋ ਸਕਦਾ ਹੈ, ਅੱਗੇ ਪਿੱਛੇ ਹੀ। ਤੇ ਦੂਆ ਵਸੀਮ ਕੀ ਸੀ ਵਸੀਮ ਵਸੀਮ ਇਧਰ ਕੰਮ ਕਰਨਾ ਅੱਛਾ ਵਸੀਮ ਸਾਹਿਬ ਇੱਧਰ ਕੰਮ ਕਰਨੇ ਹਨ ਕੰਮ ਕਰਨਾ ਹੈ ਤੇ ਉਹ ਬੜੀ ਚੰਗੀ ਦੁਕਾਨ ਹੈ ਮੋਲਸ ਮੋਜ਼ ਉੱਥੋਂ ਗੱਲ ਆਪਣਾ ਜੋ ਟੋਪੀਆਂ ਲੱਭੀ ਜਾਣ ਹੂੰ ਚੰਗੇ ਜਿਵੇਂ ਹਨ ਚੰਗੇ ਘੜੀਆਂ ਇੱਧਰ ਦੇ ਕੰਨਾਂ ਨੇ ਬੰਨੇ ਨੇ 에어ਪੋਰਟ ਜੋ ਕਿ ਵੀ ਉਹ ਸਾਹਮਣੇ ਕहीं ਘੜੀ ਲੱਗੀ ਹੋਈ ਆ ਪਰ ਇਹ ਚਰਚ ਹੈ ਇਹ ਚਰਚ ਨਹੀਂ ਹੈ ਬਸ ਘੜੀ ਹੈ ਸਾढ़े ਕਲॉक ਟਾਵਰ ਹੈ चौधरी आसम है फिर रोड क्रॉस करो ਦੋ ਨਾ ਟਾਈਮ ਹੋਈ ਗਿਆ ਜਨਾਬ ਅਸਾਂ ਪੁੱਜੀ ਆਏ ਆ ਐਉਂ ਰੋਡ ਕ੍ਰਾਸ ਕਰੀ ਤੇ ਇੱਥੇ ਰੋਡ ਕ੍ਰਾਸ ਕਰਨ ਦਾ ਬੜੀ ਸਹੂਲਤਾਂ ਨੇ आई जन तो मैं ਐਸ ਲੈਣਾ ਬੰਦਿਆਂ ਮਜ਼ਾ ਲੱਗੋ ਗੱਡੀ ਨੇੜਾ ਲੱਗੀ ਜੇ गड्डी ने लगे मैं ਆਪੇ ਬ੍ਰੇਕਾਂ ਮਾਰਨੇ ਆ। ਤੇ ਇਹ ਆਈ ਜਾਣੇ ਆ ਇਸ ਸੁਭਾਗ ਸਾਹਿਬ जी करा ਤੁਸਾਂ ਤੱਕੋਂ ਬ੍ਰੌਡਵੇ ਕਿਹੜੇ ਪਾਸੇ ਵੇ रोड पे पता जितना दिल है पहला उधर सिटी सेंटर जाओ उधर जे दिल ਨਾ ਨਾ ਪਹਿਲਾਂ ਬ੍ਰੌਡਵੇ ਚੁੱਲਨੇ ਆ ਨਾ ਬ੍ਰੌਡਵੇ ਚੈੱਕ ਕਰਨੇ ਆ ਬ੍ਰੌਡਵੇ ਸਾਲੇ ਆ ਤੇ ਉਹ ਬ੍ਰੌਡਵੇ ਹੀ ਨਾ ਕਾਰ ਪਾਰਕਿੰਗ ਅੱਛਾ ਮੋਇਜ਼ मौजूद का है जबरदस्त ਟੋਪੀਆਂ ਘੜੀਆਂ ਬੜੇ ਸੌਦੇ ਨੇ ਇੱਥੇ ਇਹ ਤੇ ਕਹਿਣਾ ਮੂਰਤਾਂ चौधरी है जे आईफोन 15 केड़ा? नहीं तो देना सिरा पर ਹੈਂ? 850 pound and 14 pro max भी जा ਓਏ ਇਹ ਵਾਲੀ ਬੰਦਾ ਓਏ आई पूछे इसका प्राइस ਚੱਲ ਬਾਅਦ ਹੀ ਮੁਰਸਾ ਇਹ 1116 ਕਿਹੜਾ ਗੈਲੈਕਸੀ Z ਚਲੇ ਮੁਰਦਾ ਪੁੱਛਣਾ ਪਹਿਲਾਂ ਯੂਨੀਅਨ ਅੰਦਰ ਬ੍ਰੌਡਵੇ ਨੇ ਅੰਦਰ और सुबह इंग्लैंड की सब कुछ जबरदस्त सैंडविच की दुकान सुबह ਉਹ ਮਾਵੇਂ ਖਲਤੇ ਹੋਣੀ ओ मावे बड़ी गहन मौजे हैं ਅਸਾਂ ਕਿਹੜਾ ਗੱਡੀ ਚਲਾਣੇ ਜੇ ਮਾਵੇਂ ਰੋਕ ਸਣ चौधरी है जैसी कोई भी नहीं रोकना हाँ। है है ਬਿਲਕੁਲ ਹੀ ਇਹ ਗੱਲ ਹੈ ਤੱਕੋ चौधरी है जनाब सिक्योरिटी गार्ड नाल ही है ਆ ਵਿਲੀਅਮ ਇਹ ਉਹ ਵਿਲੀਅਮ ਦਾ ਇਹ ਬੁੱਕੀ ਹੈ ਇੱਥੇ ਹਰ ਕਾਰਨਰ ਪਰ ਬੁੱਕੀ ਨਹੀਂ ਆਣਾ ਤੂੰ ਪੰਜਾਂ ਪੌਂਡਾਂ ਨਹੀਂ ਖੇਡੋ ਫ੍ਰੀ ਬੈਟ ਖੇਡੋ ਜੂਏ ਦੀਆਂ ਦੁਕਾਨਾਂ ਇੱਥੇ ਸਰੇਆਮ ਹਨ ਹੈ ਹਾਂ उसके आने गाना गाज एजे ना ਕੁੱਥੇ ਉਹ ਨਾ ਗਾਣਾ ਨਹੀਂ ਤਾਂ ਬੱਦਲ ਲੈਣਾ ਮੈਂ ਟੈਕਸੀ ਸਿਸਟਮ ਸਭ ਟੈਕਸੀਆਂ ਖਤੀਆਂ ਇੱਥੇ ਬ੍ਰੌਡਵੇ ਨੇ ਬਾਹਰ ਲੈ ਰਸ਼ ਹੋਣਾ ਇੱਥੇ ਜਾਂਦੇ ਆ ਗੱਡੀ ਬਾਹਰ ਜਾਂਦੇ ਉਹ ਤਾਂ ਕਹਿੰਦੇ ਟੈਕਸੀ ਨਹੀਂ ਲੈਣਾ बस भी आ रही है 636 कलेंटन जासी के यॉर्कशायर बिल्डिंग सोसाइटी तो वो सामने आएगा ब्रॉडवे हूँ असा इस ब्रॉडवे ने अंदर जा रहे हैं शॉपिंग वास्ते तो अंदर जरूर असं दसने ब्रॉडवे ने अंदर कैसा माहौल है और सर्दी लगी रही है कैसे हाँ बहुत सर्दी है कि अच्छा जी हूँ असा ब्रॉडवे पुजी आए हैं तो बल्कि अंदर बड़ी आए हैं हूँ असा जुना अंदर काफ़ी दुकान है तो केड़ी चीज़ सब किन्नी है रश चेक करो आवाम की रश फुल है बहुत बड़ा आवाम है असल में क्रिसमस है ना क्रिसमस खत्म हो गया हूँ न्यू ना ईयर ना शुरू हो ना गया ना ना क्रिसमस है जी हाँ कपड़े बंदे आने गिफ्टा शिफ्टा क्या है तो ना अच्छा ये गई ये बंदे से कुछ होया हुआ है अच्छा बंदे की कुछ हो जाए तो थोड़ी एम्बुलेंस फौरन आई हुई है एम्बुलेंस एम्बुलेंस फुल रश है ये कैसा रश है ये खाने ना हाँ हाँ ब्रॉडवे ने अंदर नहीं सूट के हाल है बूढ़ा पे है ना कसम हूँ वो भी दुकान होनी है जिससे जानी है ये खाने पीने ने विस्कार है जगह ने बनती हैं हाँ तक ना आम खाई पी रही है हाँ हाँ पिज़्ज़े बर्गर चलो आओ सभी अंदर साने शॉपिंग नहीं दुकान बंद करो
अच्छा जी ये आएगा कपड़े की दुकान है पर तुम दसने कपड़े शपड़े 46 इतों असा जरा बूट शूट को पसंद करा मतलब पसंद आ ही जाना इधर नहीं पसंद आए इधर नहीं चलो फिर कुछ दूसरी दुकान पर चलने हैं चलो चलो इतना असांजी आ गोरी लभी गई है तो ये आनी है माना व्लॉग बनाओ What you are selling? I'm not selling anything. You are not selling anything. I run checks to make sure people are not being overcharged for energy and try to save money. वेरी गुड आत के ये आनी है भाई कैश के आने ना मैं तो बैठी नहीं हूँ कुछ ना कुछ अंगरा करे कोई रेट फालतू लेना I have to go back तो to मैं work वापस now. Bye, guys. आनी है जरा कोई खाना गड़बड़ हुई तो रेट के बारे विच तो फिर मिगी दस्या तो मैं उस बंदे के लिए चार्ज करता है रिपोर्ट करता इतना ये सहूलतां भी हैं ना चलो हूँ अग्गे जुल्ले अग्गे असें दस्सने अच्छा जी हमारी फेवरेट दुकान भी लब्भी गया जैक एंड जोन्स हूँ असां इस तरह अंदर जुल्ले तो इत्थों शॉपिंग करसे क्योंकि ये बड़ी जबरदस्त जगह है ये किधर भी गया ना ना लपसी लपसी किया ना लपसी अच्छो जुल्ले असीं दस्सने जैक एंड जोन्स है जैक एंड जोन्स इन्होंने वैरायटी है पैसों को भी ना लांदे आवे जितनी शॉपिंग करो करो चलो वो तो करी इंसान कार्ड शार्ड है ना मैं कि नहीं ये सबसे क्या है चलो सो हॉलिडे प्राइस से कुछ नहीं किया चलो इतना बाद ही मुन्ने हां इधर फुटबॉल क्या ख्याल है इतना फिर वापस ऐसा पहला मुतलका जी चीज़ां सोची था मैं पहला वो किनी किन्नी है जी असा किनी किन्ने तो हूँ पाकिस्तानी कार्ड मार गए हैं तो कोई चलना नहीं चलना रखो जी ए 35 पाउंड सट्टे ने विच ए तो को चली गया इज इट ओके प्रोसेस हो गया तो को पाकिस्तानी कार्ड चलना नहीं चलना यार पमाई वेट वेट ए एस ए एम जे ए टी टी 301 at जी ओ बारा पड़ा समझा 301 at gmail.com there you go ठीक है ए मैं दे जोड़िया तो रसीद दियो ना रसीद ईमेल पर भेज देना यू विल सेंड इट टू मी ऑन ईमेल आएगी है तो क्या इतनी जल्दी रसीद भी आएगी है तो वो सही अन्ना पता है क्या मसला है सी ना इन्ना का जो क्या ही देशों तो लेने बड़ी लंबी 250 बंदा खलते हैं 250 तो फिर तेरा तो कार्ड दो फिर मैं कार्ड दिता तो जहाँ चलाई कि जा हूँ कुछ कार्ड कुछ भाई कि बस ठीक है चलो जी थैंक यू मैडम थैंक यू अल्लाह हाफिज़ बस चुरकना कोई 1.5-2 घंटे शॉपिंग करने हो तो हूँ असा आई गया मार्क स्पेंसर तो हूँ इतों कोई किन्नी है कोई जर्सी शर्सी तो फिर जाना और नेक्स्ट वो पौंड के सट रहे हैं सटीन है जनाब नहीं पता है जट है क्या हाँ जट आई गया चलो ए मार्क स्पेंसर जाने तो तू शॉपिंग करने आ गया अपने शॉपिंग की है एक जगह पर लेकिन एंड एक साइज का मसला हो गया है तो साइज की वजह से थोड़े फंसी गए हैं चलो पहले मेरा पहले नेक्स्ट भी जुलने फिर मार्क स्पेंसर भी जुल सा पैसे कभी गए ने पैसे नहीं गवने पुत्र ओए ओ ना मार हमारा 5 पाउंड नहीं है ओए कोई गल नहीं अच्छा 5 पाउंड क्या है हाँ ठीक है नेक्स्ट अंदर से जा ही रहे हैं हमारी फेवरेट प्लेस आई है नेक्स्ट कन्फर्म ही चलो फिर अपर जुले हैं आई जाओ हूँ असा जा रहे हैं अपर बल्ले बल्ले मरदाना वाले पास नेक्स्ट वीक मैं फिर नाल शॉपिंग करी हाँ
शॉपिंग करने अल्लाह करे तो कोई चीज़ पसंद आई जाए बैग भी ते सारा फिर जाना मैं बैग ये तक नहीं हिंदा ना। अच्छा जी हूँ आया सा रिवर आइलैंड तो इत्थे मैं आई जैकेट पसंद है तो हूँ मैं अपने नैफ्यू की आना भी लोड़ हमारा साइज तो नैफ्यू तक ना साइज दादा जी साइज कौन है ना मार और इन्हें को पूछी कि कोई नहीं मतलब मेरी जैकेट पसंद है क्या जंजीरी बंद कर देना तो सा जैकेट तो बड़ी सोहनी जैकेट है ये मटीरियल ही बड़ा ज़बरदस्त है 80 भी स्वाद लाने हो तो ये पाकिस्तान भी लगी जैसी है बदल नहीं टच होना क्या हाँ बिल्कुल ही ये गल है ऐसा रिवर आइलैंड ने अंदर आए में हाँ तो हूँ इतों अस शॉपिंग करी रहे हैं तो उसी जिला अल्लाह करा लभी जाए तो फिर तुझे दसने भी जैकेट किंदी है तो कितने नहीं होई है ਤੇ ਚਾਚੇ ਨੇ ਸਾਈਜ਼ ਲੱਭੀ ਗਿਆ ਜੈਕਟ ਤੁਸੀਂ चेक करनी है ओ। ਹਾਏ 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 ਚਾਚੇ ਬੜੇ ਸਮਾਰਟ ਦਿਸਨੇ ਹੋ ਬੜੇ ਕਿਊਟ पीछे देखते बना थोड़ा दूर होता बनाना ਅੱਜ ਭਾਈ ਜੀ ਪਾਪ ਚਾਚਾ ਅੱਬੂ ਬੜਾ ਕਿਊਟ ਦਿਸਣਾ ਵਾ ਕਿਆ ਹੈ ਹੁਣ ਬਾਓ कैसी है जैकेट ਜੈਕਟ ਤਾਂ ਬਹੁਤ ਸੋਹਣੀ ਹੈ है ਬਹੁਤ ਸੋਹਣੀ ਹੈ हुडी भी है नाल ठीक है ਠੀਕ ਠਾਕ ਕਸਮ ਹੈ ਤਾਂ ਮੈਂ ਤਾਂ ਹਾਂ ਸਭ ਬਹੁਤ ਕਿਊਟ ਦਿਸਨੇ ਆ थैंक यू जनाब जो पसंद आई है ਤਾਂ ਹੁਣ ਕਿੰਸਾ ये बहुत लंबियां नहीं ये ऐसा दी होनी है ਇਸੇ ਤਰੀ ਹੋਣੇ ਨੇ ਮਾੜੀ ਵੀ ਲੰਮੀਆਂ ਨੇ ਤਾਂ ਕੋ नो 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 who you have a bag ਬੈਗ ਕਿ ਨਹੀਂ ਖਣਾਣੇ ਕਾ no we already have bag so how much 48 ਓਕੇ 20 ਡਾਲਰ ਵੀ ਹੈ ਵੇ ਹੈ dollar we are 30 and 50 20 okay आया मलका मलका तो है ना ਬਾਬਾ ਜੀ ਸ਼ਲਕੋਟ पता क्या हूँ ते ठिप्पे ही मोड़ देने ने लाजमी किन्ने पेने ना क्यों तो मारने लगूंगा ਕਹੇ ਹਾਂ ਸਹੀ हैं ਸਹੀ ਕਸਮ थैंक यू 2 पाउंड की ਦੋ ਪਾਉ चलो इन्हें की कौन विच कितना पाने जगह को ਗੋਜੇ ਭਾਈ ਛੜੋ ਨਾ ना ना अच्छा बात थैंक यू ब्रदर ਬਾਬਾ ਜੀ चलो जी ले लीजिए ਮੈਂ ਤਾਂ ਨਾ ਬੈਗ ਹੀ ਨਹੀਂ ਛੜੋ ਕੋਟ है जनाब बस ब्रेडपोर्ट ब्रेड साथ है अरसलान साहब जो मौसम साहब ने भाई ने उन्होंने मुलाकात हुई है तो हूँ जनाब इस नाल सा मिली तो हूँ फिर सा तुसा तो इंशाअल्लाह फिर सी अस अगली जगह दसा सा हूँ कुछ जैसा इतना यार ये ब्रॉड बेच क्या है वो फिर नहीं है ਉਸ ਲੈਣਾ असली है ये कितने नहीं थे एक 3-4 दो त्रै ए वाली हो हूँ चुप करी गई मामे को चुप करी गई ये तो आना ही नहीं होए हैं ये कख लिकड़ी भी है मुँह हथ भाई इसमें बिन्ना भी कोनी ए ले ले हूँ मार्क एंड स्पेंसर भी जुड़े हैं अच्छा जी रिवर आइलैंड भी शॉपिंग हो गई है तो मार्क स्पेंसर भी हो गई है तो हूँ सुपर ड्राई स्टोर भी आया वहाँ तो इतने बड़िया बड़िया सोहनिया जैकटा तो चीज़ा लगिया हुई तुम दसने हैं सुपर ड्राई स्टोर है मैं तो बड़िया पसंद आई जैकटा इन्हों तो हूँ लगे हाँ भी केड़ी पसंद करना इतना जी पसंद करना उस अगली होर सोहनी लगनी है बड़ी वैरायटी है इन्हों को को पसंद आई है कोई नहीं हूँ अस शॉपिंग खत्म कर चुके हैं तो इस घनी कहना मैं भी चीज़ा घनी घनिया तो हूँ अस जा रहे हैं
ट्रेन स्टेशन पर वापस ए रोडै पर ते इट्स ओके ते इस तो बाद असां सीधे जाई रहे हैं घर ते वापसी ट्रेन का सफ़र ना आगाज़ करेंगे इंशाल्लाह। असां हुण आई गए हैं वापस ट्रेन स्टेशन ने अंदर ते हुण वापसी का सफ़र साढ़ा शुरू होने का वै ते वापसी करने का सफ़र शुरू ते बेह ट्रेन है तो फिर तुसें दस्सने जनाब ट्रेन का सफ़र। अच्छा जी शॉपिंग गई है मुक्की ते हुण असां जिले घर ते तुसां मुलाकात उसी अगले ब्लॉग में दस्सो जनाब ट्रेन का रस्ता है इत्थों असां वापस जाई रहे हैं ते इंशाल्लाह हुण मुलाकात उसी तुसां अगले ब्लॉग में ते मेहरबानी होती सारे चैनल की लाइक ते सब्सक्राइब करी छोड़े।